नमस्कार, मैं शुभमसरकर और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी। और आज करूंगा मैं इस JBL CSLM20B का अनबॉक्सिंग वीडियो। तो ये है JBL CSLM20B और इधर में कुछ इसका स्पेसिफिकेशन लिखा है और जो फ्रीक्वेंसी रेंज है और पैटर्न है वो सब दिया हुआ है और MRP जो है वो 2000 लिखा हुआ है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो अनबॉक्सिंग करते ही सबसे पहले आता है एक पाउच जिसमें JBL का लोगो लगा हुआ है। तो चलिए इसे खोलते हैं और अंदर हमारा सबसे पहला है हमारा माइक और माइक को प्रोटेक्ट कर लिया है एक प्लास्टिक पाउच में। और जो केबल की लेंथ है वो बहुत ही अच्छे, मतलब बहुत ज़्यादा है। और ये बैटरी कंपार्टमेंट है और बैटरी में दिया हुआ होगा। ये रहा एक वाइंड फिल्टर और ये एक्स्ट्रा क्लिप, उसके साथ ही साथ है यहाँ पर एक बैटरी। और मैं दिखाता हूँ इसका जो मतलब इसका जो साउंड है वो कैसा लगता है, मैं कर देता हूँ। जो बैटरी कंपार्टमेंट है उसमें बैटरी जो है वो इंस्टॉल करने के लिए इसको ऐसे घुमाना पड़ता है और धीरे धीरे घुमाने के बाद यहाँ पर जो हमारी बैटरी है, यहाँ पर बैटरी पहले खोल लेते हैं। और यहाँ पर एक ऐसे डाल के इससे फिर से लगा लेते हैं। तो इसका जो टेस्ट है वो करने के लिए मैं इसे यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ मेरे टी शर्ट में और आपको मैं दे देता हूँ क्लिप। अगर आप इस JBL माइक्रोफोन के द्वारा रिकॉर्ड करना चाहते हैं, अगर आप स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो स्मार्टफोन में इसका लाइवेयर जो है वो स्विच करना पड़ेगा, या फिर अगर कैमरा में करते हो तो कैमरा में स्विच करना पड़ेगा। फिलहाल मैं स्मार्टफोन में कर रहा हूँ तो स्मार्टफोन में रहने दूंगा। और यहाँ पर तो एक क्लिप ही है जो आप यहाँ पर भी या फिर पॉकेट में लगा सकते हैं। और आप जो अभी तक साउंड सुन रहे थे वो इस JBL CSLM20 के लेवलियर माइक्रोफोन के द्वारा शूट हुआ था। और आप बता दीजिए कैसा लगा। कमिंग टू दी ओवरव्यू, अगर आप पूछे तो मुझे कैसा लगा, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इस 1000 रुपये के अंदर जो बोया का M1 था उसको ये डेफिनेटली बीट करेगा और ये आइडियल रहेगा कंटेंट क्रिएटर के लिए। और मैं थम्स अप दूंगा इसके लिए। अगर मार्केट ओवरव्यू में अगर आए तो ये जो है 1000 से 1100 के अंदर फ्लैक्चुएट होता रहता है। और कलर के अगर बात करें तो ये सिंपल ब्लैक कलर में ही आता है, मतलब क्लासिक ब्लैक कलर में ही आता है। और मुझे ये पड़ा 1000 रुपये में और ये मैंने रिव्यू के लिए मंगाया था, तो ये मेरे पर्सनल यूज़ के लिए नहीं है।